अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, आप कैसे हैं? माशाल्लाह आप सीज़न की आमद है माशाल्लाह। ब्रीडिंग सीजन की लव बर्ड, क्वालिटी बर्ड माशाल्लाह की आमद है सीज़न की। और जो है फैंसियर वो माशाल्लाह बड़े शौक के साथ जो है वो तैयारियाँ कर रहे हैं। और इस्लामी भाई के पास अल्बाइनो की भरमार माशाल्लाह ये रेडी टू ब्रीड माशाल्लाह फर्स्ट ब्रीड से दे रहे हैं। अल्बाइनो ये भी माशाल्लाह पड़े हुए हैं, ठीक है जी। और ये माशाल्लाह ब्यूटीफुल खूबसूरत बर्ड है माशाल्लाह। और ये पाबिलो है माशाल्लाह, और ये भी पाबिलो है। क्वालिटी बर्ड माशाल्लाह हेल्दी बेहतरीन माशाल्लाह। आज ये यहाँ भी अल्बाइनो है, ये बेल फैलो है, ग्रीन ऑफलाइन बेल फैलो विजुअल माशाल्लाह। और साथ ये फीमेल है और ग्रीन ऑफलाइन बेल फैलो का मेल है माशाल्लाह, ठीक है। और आगे ये भी माशाल्लाह पड़े हुए हैं अल्बाइनो, ये भी अल्बाइनो पड़े हैं, ठीक है जी। इस्लामी भाई बर्ड शॉप बाई रोड रावलपिंडी। पाकिस्तान के किसी कोने में भी अच्छे बर्ड क्वालिटी बर्ड मंगवाने के लिए आप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। और इंशाअल्लाह ताला ये आपको बर वक्त इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी आपकी पसंदीदा बर्ड आपको दे सकते हैं। और ये पीछे बादल हुआ है, ये माशाल्लाह जबरदस्त है, एक्टिव हेल्दी बर्ड माशाल्लाह, ठीक है। तो आगे ये माशाल्लाह बादलों है, ये भी माशाल्लाह, ठीक है। आगे ये माशाल्लाह पैसे इनो और बादलों, आगे देखें ये माशाल्लाह पैसे इनो पड़े हुए हैं माशाल्लाह, ठीक है। ये देखें फिर इंशाल्लाह रब्ता फरमाएं। अच्छे बर्ड क्वालिटी बर्ड लेने के लिए हमारा दिया बर्ड आपके पास ब्रीड ना करें, उसमें फर्टिलिटी नहीं आए, अनफर्टिलिटी का इशू हो। इंशाल्लाह ताला इस्लामी भाई बर्ड शॉप पे ये बम्पर ऑफर है, लॉन्ग टाइम लाइफ टाइम इंशाल्लाह। हमारा बर्ड आपके पास ब्रीड नहीं करे, आपके पास फर्टिलिटी ना लेके आए और मेल फीमेल का इशू हो। इस्लामी भाई बिला तकल्लुफ बिला तकरार इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल फ्री रिप्लेसमेंट करके आपको देंगे इंशाअल्लाह ताला, ठीक है। तो देखिए पाबिलो अप्लायन पाबिलो जो अप्लायन माशाअल्लाह, ग्रीन ऑफलाइन ग्रीन जोविंग ऑफलाइन ग्रीन ऑफलाइन।
इस्लामी भाई बर्ड शॉप पे बर्ड्स लेने के लिए राब्ता फरमाएँ 0322 526 1211 0322 526 1211। और मिलते हैं अगली वीडियो आने तक। अल्लाह हाफिज़।